एनी कंपोनेंट, देयरफॉर डी एन वन इज इक्वल टू जीरो। डी एन वन क्या इंडिकेट करता है? चेंज इन दी नंबर ऑफ मोल्स ऑफ कंपोनेंट नंबर वन। डी एन टू चेंज इन दी नंबर ऑफ मोल्स ऑफ टू एंड सो ऑन सो फोर्थ। सो इफ द सिस्टम इज क्लोज्ड वन, ठीक है, देयर विल बी द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ एनी कंपोनेंट, हेंस डी एन वन इज इक्वल टू जीरो, डी एन टू जीरो एंड सो ऑन सो फोर्थ। देयर फोर from this fundamental equation dg is equal to del g by del p at constant t n1 n2 dp plus del g by del t at constant p n1 n2 and ni plus dt plus mu1 dn1 plus mu2 dn2 plus mu i dni, where mu1 is the chemical potential of component number 1, theek hai, mu2 is the chemical potential of component number 2 and mu3 is chemical potential of component 3. Similarly, mu i is the chemical potential of component I in the mixture which is the closed container. So if dn1 is 0, dn2 is 0, dn3 is 0, so you will be left only with the first two terms, that is dg, that is change in free energy, theek hai, in a closed vessel will be equal to del g by del p at constant temperature n1 n2 dp plus del g by del t at constant pressure n1 n2 constant dt. Okay, because you have substituted the value of d1 as 0, dn2 as 0, similarly dni as 0, therefore these terms have vanished and you are left only with the first terms. Now we also know that for a system of constant composition, that is closed system, the change in free energy is simultaneously related to the change in pressure and temperature by the relation dg equal to vdp minus sdt. Theek hai? So you have studied this expression in your BSc second year. Otherwise, if I will come to the class, I will discuss how such type of equations are obtained very quickly. So change in free energy for a closed system at constant temperature and pressure is given by dg equal to vdp minus sdt. That is equation number 3. So now you can compare the coefficients of dp and dt of equation number 2 and 3. Accordingly, del g by del p at constant t n1 n2, this term will be equal to v, and del g by del t at constant p n1 n2 and ni, this will be equal to minus s. So you will have these two equations 4 and 5. Now partial differential of equation 5 to ni, theek hai na? Partial differential of this equation 5 with respect to ni will be given as del by del n ni, that is variation of this term with respect to ni will be mathematically expressed as this. So del n del by del ni over del g by del t at constant p n1 n2 and so on at constant temperature and number of moles n1 n2 constant, this will be equal to minus variation of this x with respect to, that is del by del ni over s. So this will give del s by del ni at constant t p n1 n2 and so on so forth. Theek hai? And this variation of entropy with number of moles will give the partial molal entropy of the ith component. Theek hai? That is minus s I bar. So and what is this? This is mu I, that is chemical potential of a component I. This is mu I. Accordingly, this term will be equal to del mu I upon del t. Sorry. हाँ बेटा देखो एक चीज और बताएं आपको, यहाँ ऐसे आप लिखोगे, ओके देखो बेटा इस चीज को मैथमेटिकली हम ऐसे भी लिखते हैं, थोड़ा सा आप बियर करिए, इसको ऐसे लिख सकते हैं, दिस टर्म को देखिए ऐसे लिख सकते हैं, एल
एक मिनट बेटा, इसको ऐसे लिख सकते हैं डेल बाई डेल टी ओवर डेल बाई डेल एन आई, ओके, एट कांस्टेंट पी एन वन एन टू एंड सो ऑन विद इन ब्रैकेट, ठीक है ना, दिस इज इक्वल टू एस आई बार. एंड यू नो दैट, देखो फॉर दिस लेफ्ट हैंड साइड ऑफ दिस एक्सप्रेशन यू कैन राइट द मैथमेटिकल एक्सप्रेशन लाइक डेल बाई डेल टी और डेल जी बाई डेल एन आई एट कॉन्स्टेंट पी टी एन वन एन टू एंड सो फोर. तो दिस इज, दिस टर्म इज केमिकल पोटेंशियल ऑफ आईथ कंपोनेंट. तो डेल म्यू आई अपॉन डेल टी एट कॉन्स्टेंट पी एन वन एन टू एंड सो ऑन, दिस इज इक्वल टू एस आई. इट मीन्स द चेंज इन केमिकल पोटेंशियल आर वेरिएशन इन केमिकल पोटेंशियल ऑफ ए कंपोनेंट आई इन ए क्लोज सिस्टम एट कॉन्स्टेंट प्रेशर एंड कीपिंग द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ अदर कंपोनेंट्स कॉन्स्टेंट विल बी इक्वल टू माइनस एस आई बार. That is partial molar entropy of the same component. क्या हो गया, नहीं जुड़ पाए सर. This equation shows the variation of chemical potential. That is equation number 6. Shows the variation of chemical potential of a constituent I in the mixture with temperature at constant pressure and constant composition of the system. ठीक है, तो यू शुड रिमेंबर दिस एक्सप्रेशन दैट इज वेरिएशन ऑफ केमिकल पोटेंशियल ऑफ ए कंपोनेंट आई विथ टेम्परेचर इज गिवन बाय पार्शियल मोलर बार नेगेटिव पार्शियल मोलर वॉल्यूम ऑफ दैट कंपोनेंट, अरे सॉरी पार्शियल मोलर एंट्रोपी ऑफ दैट कंपोनेंट. नाउ द केमिकल पोटेंशियल ऑफ एनी कंपोनेंट में आल्सो वेरी विथ प्रेशर व्हेन टेम्परेचर एंड नंबर ऑफ मोल्स ऑफ कंपोनेंट्स आर कांस्टेंट. सो वी नो दैट चेंज इन केमिकल पोटेंशियल विथ चेंज इन द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ ए कंपोनेंट आई एट कांस्टेंट टेम्परेचर प्रेशर व्हेन नंबर ऑफ मोल्स ऑफ अदर कंपोनेंट्स आर कांस्टेंट इट गिव्स द केमिकल पोटेंशियल ऑफ द कंपोनेंट आई दैट इज डेल जी अपॉन डेल एन आई एट कांस्टेंट टी पी when n1, n2, n3 and all other compositions are constant except the composition of ith component is equal to mu i, that is chemical potential of the component i. This is the fundamental expression for defining the chemical potential of any component i in a mixture. So differentiating it, ठीक है ना, देखो बेटा यू वांट टू नो द वेरिएशन ऑफ केमिकल पोटेंशियल विद प्रेशर, इट मींस यू वांट टू नो द वेरिएशन इन म्यू आई विद रिस्पेक्ट टू प्रेशर, ठीक है ना, व्हेन टेम्परेचर एंड नंबर ऑफ मोल्स आर कांस्टेंट. सो डिफरेंशिएटिंग दिस इक्वेशन वन विद रिस्पेक्ट टू प्रेशर वी गेट डेल, देखो बेटा इस टर्म को जो ऐसे लिख दिया गया डेल टू जी बाई डेल पी डेल एन आई टी एन वन एन टू, इसका ये मतलब बेटा यहाँ पर इसको यदि आप डिफरेंशिएट करेंगे प्रेशर के रिस्पेक्ट में तो आप लिखेंगे डेल बाई डेल पी ओवर, ठीक है ना, डेल जी बाई डेल एन आई एट कांस्टेंट टी एन वन एन टू एंड सो ऑन. और इसी को आप लिखते हैं बेटा डेल टू जी, देखो डेल टू जी by del p del n i, ठीक है ना. तो मैथमेटिकली इफ यू डिफरेंशिएट दिस टर्म विथ रिस्पेक्ट टू प्रेशर यू विल गेट दिस, ठीक है, डेल टू जी बाई डेल पी डेल एन आई टी एट कॉन्स्टेंट एन वन एन टू एंड टी, दिस इसका भी डिफरेंशियल होगा प्रेशर के साथ. तो डेल म्यू आई अपॉन डेल पी एट कॉन्स्टेंट टी एन वन n2, okay. We also know that the variation in free energy with pressure at constant temperature and n1 n2 constant gives the volume. इसके पहले का expression यहाँ देखो बेटा ये वाला, a this one, this expression number 4. Del g by del p at constant t, n1 n2 n3 and ni constant is equal to v. So you can use this definition here.
to get del g. We know that del g by del p at constant t n1 n2 and n I constant is equal to v. ठीक है, इक्वेशन नंबर थ्री, वहां से उस इक्वेशन को ले आया आप, यहाँ आपने लिख दिया है इक्वेशन नंबर थ्री. सो डिफरेंशिएटिंग नाउ दिस इक्वेशन थ्री विथ रिस्पेक्ट टू एन आई, दैट इज नंबर ऑफ मोल्स ऑफ द आईथ कंपोनेंट, यू विल गेट अगेन द डिफरेंशियल. देखो इसको आप डिफरेंशिएट करेंगे तो बेटा आप लिखेंगे डेल बाई डेल एन आई. ठीक है, और इसका मतलब ये होगा कि डेल टू जी अपॉन डेल एन आई डेल पी, ये डेल टू जी अपॉन डेल एन आई डेल पी, इसी को इस तरह भी लिख सकते हैं डेल टू जी अपॉन डेल पी डेल एन आई, या डेल एन आई डेल टू जी अपॉन डेल एन आई डेल पी. ठीक, दिस इज इक्वल टू, अब इसका वेरिएशन आप नंबर ऑफ मोल्स के साथ देखेंगे क्योंकि यू आर डिफरेंशिएटिंग दिस एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन नंबर थ्री विथ रिस्पेक्ट टू एन आई. So you will get del v upon del n I at constant t p n1 n2 and so forth. This is equal to v I bar, that is partial molar volume of the component I. Now if you combine equation 4, यहाँ से देखो बेटा equation number 2 is this one, equation number 2 4 is this one, left hand side of both have the same value, therefore right hand side should be equal. So combining equation 2 and 4, we get del mu I upon del P at constant T, P, N1, N2 and constant is equal to V I bar. ठीक है, where V I bar is the partial molar volume of the ith component. So this equation shows the variation of chemical potential mu I with respect of a constituent I in the mixture with temperature with pressure at constant. देखो बेटा ये होगा, this equation shows the variation of chemical potential of a constituent I in the mixture with respect to pressure, with pressure at constant temperature and composition of the system. Okay, del mu I upon del P, that is variation in mu I with respect to pressure at constant temperature and number of moles as constant. Next title, next heading. Now coming to Gibbs-Duhan equation, beta, this is very important topic and you should pay your attention for this. Okay. Are you hearing my voice? Dear students, yes, sir. So Gibbs-Duhan equation. So there are various forms, that is why we have written here equations. Okay, beta? Okay. So we know that free energy of a open system, ठीक है ना, इज ए फंक्शन ऑफ टेम्परेचर प्रेशर एंड नंबर ऑफ मोल्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट इन द मिक्सचर. ठीक है, तो जी इज इक्वल टू एफ, एफ मीन्स इट इज ए फंक्शन. तो जी इज ए फंक्शन ऑफ प्रेशर टेम्परेचर एन वन एन टू एंड एन आई. इट मीन्स द फ्री एनर्जी ऑफ एन ओपन सिस्टम विल डिपेंड ऑन pressure, temperature and number of moles of all the constituents present in the system. Therefore, if you differentiate this equation, ठीक है, because G depends on P, G depends on T, G depends on N1, G depends on N2, G depends on Ni. It means variation in G may take place with respect to variation in pressure. This G may also vary with respect to temperature, where other components, other parameters are constant. Similarly, this G of the system may vary if you change the number of moles of component number one. If you change the number of moles of component number two of the system, then again the free energy will change. Therefore, the free energy change
of the system, open system, will be given by dg, that is net change in the free energy of an open system, will be related with the change in free energy of the system with respect to pressure when temperature and number of moles are constant into dp, plus del g by del t, that is change in free energy with respect to temperature when pressure and number of moles of other components are constant into dt, plus del g, that is change in this free energy with respect to n1 when pressure, temperature and number of moles of other components like n2, n3 and ni except ni are constant into dni. Similarly, the free energy change with respect to the number of moles of ith component at constant temperature, pressure and number of moles of the components one, यहाँ भी तो one होगा, one, two, three and so on, ठीक है ना, I will be given by except I, because you are looking to the variation in free energy with respect to changing the number of this individual component, number of moles of this individual component, that is ith component. So del g by del n I at constant Tp n1, n2, n3 into dn I. Now, if any change takes place open system at constant temperature and pressure, ठीक है? So if the temperature and pressure of an open system remains constant, ठीक है? Then if pressure is constant, dp will be equal to zero. If temperature is constant, there will be no variation in temperature, therefore dt will be equal to zero. So if you put dp is equal to zero here, dt is equal to zero here, these two terms, first and second terms will vanish and you will be left with del g upon del n1 tp n2 n3 and so on dn1. So you know that del g by del l1 n1 at constant temperature and pressure when the number of moles of other components are constant gives the chemical potential of component number 1 and it is expressed as mu 1. So for this term you are writing mu 1 dn1. Similarly for the second component you will write mu 2 dn2 plus and so on plus mu I dn I. So if an open system, ठीक है ना, undergo change in the number of moles, ठीक है ना, at constant and pressure, then the free energy change of such a open system will simply depend on the change in the number of moles of the individual components as well as on their chemical potentials. In the fashion del g by del g at constant T and P is equal to 0 plus 0 plus mu 1 dn1 plus mu 2 dn2 plus and so on so forth. Or you can write it like dg at constant P and T is equal to mu 1 dn1 plus mu 2 dn2 plus mu 3 dn3 and so on so forth plus mu I dn I. So this is the equation number 1. So equation 1 is known as Duhem equation. This is one form of Gibbs-Duhem equation. If now if so you integrate so mu 1 wala so mu 1 wala kya kehte hain mu 1 म्यू वन बेटा ये है ना, देखो म्यू वन इसलिए लिख रहे हैं ना, यहाँ देखो डेल जी बाई डेल एन वन एट कॉन्स्टेंट टी पी व्हेन द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ अदर कॉन्स्टेंट, तो इस टर्म के लिए आपने म्यू वन लिखा ना बेटा, इस टर्म म्यू वन डी एन वन है ना, तो ये देखो म्यू वन डी एन वन, ओके सर, आप देखो बेटा इक्वेशन वन इज नोन एज गिब्स-ड्यूहम इक्वेशन. नाउ इंटीग्रेटिंग दिस इक्वेशन फॉर डिफिनिट कंपोजिशन, देखो बेटा यदि आपका कंपोजिशन कांस्टेंट भी कांस्टेंट हो, ठीक है ना, टेम्परेचर प्रेशर के साथ कंपोजिशन भी कांस्टेंट हो, मैंने बैरी ने करे, तो इक्वेशन वन इज सॉरी इंटीग्रेटिंग इक्वेशन वन फॉर डिफिनिट कंपोजिशन ऑफ ए सिस्टम इंडिकेटेड बाई द नंबर n1, n2, n3 and ni. कहने का मतलब यू टॉक अबाउट सच ए सिस्टम इन विच n1, n2, n3 एंड ni
आर कॉन्स्टेंट, देर इज नो वेरिएशन इन देयर नंबर ऑफ मोल्स, ठीक है, दे आर फिक्स्ड, देन द फ्री इंटायर फ्री एनर्जी ऑफ द सिस्टम नॉट चेंज. देखो बेटा, डी जी इंडिकेट्स द चेंज, बट जी इज द फ्री एनर्जी ऑफ दिस सिस्टम, ठीक है. तो फ्री एनर्जी ऑफ एन ओपन सिस्टम एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर एंड प्रेशर व्हेन देयर इज नो चेंज इन द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ एनी कंपोनेंट इज इक्वल टू म्यू वन डी एन. मतलब इनको इंटीग्रेट कर दो बेटा, म्यू वन इज कॉन्स्टेंट, इंटीग्रेशन ऑफ विल गिव एन वन, सिमिलरली प्लस म्यू टू इंटू इंटीग्रेशन ऑफ डी एन टू, दैट इज एन टू. सो इंटीग्रेशन ऑफ इक्वेशन वन will give the total free energy of the system at constant temperature and pressure and when the number of moles of all the components are constant as n1 mu1 mu1 n1, that is chemical potential of into its number of moles plus chemical potential of second component into number of moles of this plus and so on. Similarly, chemical potential of ith component into number of its moles, ठीक है. तो दैट इज द प्रोडक्ट ऑफ द केमिकल पोटेंशियल विद द नंबर ऑफ मोल्स, द सम ऑफ दीज टर्म्स विल गिव द टोटल फ्री एनर्जी ऑफ द सिस्टम एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर एंड प्रेशर व्हेन ऑल द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ ऑल कंपोनेंट्स आर कॉन्स्टेंट. सो दिस इक्वेशन टू इज अनदर फॉर्म ऑफ द इक्वेशन गिव्स डूहम इक्वेशन. दिस इज द इंटीग्रेटेड फॉर्म, दिस इज द डिफरेंशियल फॉर्म ऑफ गिव्स डूहम इक्वेशन, integrated form of the Gibbs-Duhem equation. Okay, now if you differentiate equation 2 for variable composition, ab kar rahe hain beta temperature pressure to constant ho lekin ab composition is vary kare, theek hai. So differentiating equation 2 for variable composition of the system at constant pressure and temperature, isko yadi aap differentiate karo beta, isko at constant temperature and pressure, तो क्या होगा, दिस विल बी इक्वल टू डिफरेंशियल ऑफ दिस टर्म एट कांस्टेंट पी एंड टी, दिस इज इक्वल टू फर्स्ट कम इनटू चेंज इन नंबर ऑफ मोल्स ऑफ दिस प्लस एन वन कांस्टेंट चेंज इन द केमिकल पोटेंशियल ऑफ दिस. सो दिस इज द मैथमेटिकल वे. देखो हियर बोथ विल वेरी म्यू वन एंड एन वन, देयरफॉर यू विल डिफरेंशिएट द प्रोडक्ट ऑफ दीज टू टर्म्स म्यू वन एन वन. So if you are differentiating a product of two terms, then you will have the formula that is the differential of the product of two terms is equal to the first term into differential of second term. So first term mu1 into differential of second term, that is dn1, plus second term n1 into differential of first term. उसी तरह से इसको जब डिफरेंशिएट करोगे तो क्या होगा, म्यू टू इंटू डी एन टू प्लस एन टू इंटू डी म्यू टू, यहाँ लिख दिया. इसी तरह से इस लास्ट प्रोडक्ट वाले टर्म के लिए क्या लिखेंगे, म्यू आई डी एन आई प्लस एन आई डी म्यू आई. अब आप क्या करोगे बेटा, पहले ही वाले इस टर्म को, क्योंकि ये आपके पास एक एक्सप्रेशन इस तरह का है ना, डी जी एट कॉन्स्टेंट टी एन पी इज इक्वल टू म्यू वन डी एन वन प्लस म्यू टू डी एन टू प्लस म्यू आई डी एन आई. तो इन टर्म्स को एक जगह कर लीजिए, पहला टर्म इसका म्यू वन डी एन वन, इसका दूसरा टर्म प्लस म्यू टू डी एन टू, इसी तरह से म्यू थ्री डी एन थ्री एंड म्यू आई डी एन आई, सबके फर्स्ट टर्म एक जगह है प्लस सेकेंड टर्म एक जगह कर लीजिए आप, ठीक है. अब देखो इक्वेशन टू, इक्वेशन थ्री ये आपका हुआ ये, और इक्वेशन टू ये है, ठीक है. तो देखिए कंपेयरिंग इक्वेशन थ्री विथ इक्वेशन नंबर वन, देखो इक्वेशन वन में भी फ्री एनर्जी जनरेट कांस्टेंट टेम्परेचर प्रेशर है, और इक्वेशन थ्री में भी है फ्री एनर्जी चेंज एट कांस्टेंट टेम्परेचर प्रेशर. तो क्या कर सकते हो, दोनों के राइट हैंड साइड को इक्वल करो. तो देखो इफ यू कंपेयर इक्वेशन थ्री विथ इक्वेशन वन, तो थ्री से क्या मिलेगा आपको, ये पूरा टर्म बेटा इधर है, ये वाला इधर वाला, और इक्वेशन वन से ये वाला टर्म कितने के बराबर है, म्यू वन डी एन वन प्लस, इसको इधर रख दो बेटा ये इस साइड में, ठीक है. अब यहां से देखो म्यू वन डी एन वन इधर भी है, म्यू वन डी एन वन इधर भी है, म्यू टू डी एन टू इधर भी है, डी ये कट गया, ये वाला कट जाएगा, इससे बचेगा क्या बेटा, एन वन डी म्यू वन प्लस एन टू डी म्यू टू प्लस एन थ्री डी म्यू थ्री प्लस एन सो वन एन आई डी म्यू वाई इज इक्वल टू जीरो,
ठीक है, तो दिस इक्वेशन 4 इज आल्सो नोन एज गिब्स ड्यूहम इक्वेशन। ठीक है बेटा, एक देखो आपको तीन इक्वेशन गिब्स ड्यूहम के हैं। पहला तो हुआ कि चेंज इन फ्री एनर्जी एट कांस्टेंट टेंपरेचर एंड प्रेशर इज गिवन बाय म्यू 1 dN1 प्लस म्यू 2 dN2 प्लस एंड सो ऑन सो फॉर म्यू i dNi, व्हेयर यू टॉक अबाउट वेरिएशन ओनली इन द कंपोजिशन ऑफ द कंपोनेंट्स इन द सिस्टम। तो ये हो गया। दूसरा इक्वेशन ये हुआ, इज कंपोजिशन भी कांस्टेंट है तो आप इस तरह से लिख सकते हो कि जो फ्री एनर्जी ऑफ द सिस्टम होगा दिस कैन बी एक्सप्रेस एज ए प्रोडक्ट ऑफ द केमिकल पोटेंशियल एंड नंबर ऑफ मोल्स ऑफ ईच कंपोनेंट। ठीक, और थर्ड वाला ये है बेटा, ठीक है, 1 इनटू डी म्यू 1 प्लस एन 2 इनटू डी म्यू 2 प्लस एंड सो ऑन सो फॉर। सो दिस इक्वेशन 4 इज नोन एज गिब्स ड्यूहम इक्वेशन एंड दिस इक्वेशन इज एप्लीकेबल टू ए सिस्टम ऑफ डेफिनेट कंपोजिशन। ठीक है, क्योंकि एन 1 एन 2 एन 3 एक नहीं बदल रहे हैं, केवल उनके केमिकल पोटेंशियल से वैरी कर रहे हैं, म्यू 1 डी म्यू 2 डी म्यू 3 एंड डी म्यू 5। दस वी हैव द थ्री यूजफुल रिलेशंस। कौन कौन सा हुआ बेटा, देखो एक तो जो आपका ये इक्वेशन था पहला वाला, ठीक, दूसरा दूसरा इक्वेशन हुआ, तीसरा चौथा फोर्थ इक्वेशन। तो यू आर हैविंग फ्री एनर्जी ऑफ ए सिस्टम एट कांस्टेंट टेम्परेचर एंड प्रेशर इज इक्वल टू दिस, और इन प्रोडक्ट को आप लिख सकते हैं समेशन ऑफ म्यू आई एन आई टर्म पर आई में वेरी फ्रॉम 1 टू आई। समझ में आया, म्यू 1 एन 1 प्लस म्यू 2 एन 2 प्लस म्यू 3 एन 3, मतलब इस तरह के जो भी प्रोडक्ट टर्म है उनका समेशन। फ्री एनर्जी चेंज वाले को भी इस तरह से लिख सकते हैं बेटा, कैसे लिख सकते हैं, म्यू 1 डी एन 1 प्लस म्यू 2 डी एन 2 प्लस एन सो ऑन सो फोर म्यू आई डी एन आई। यहाँ देखो बेटा म्यू आई इंटू डी एन आई टर्म्स का, ठीक है, आई में वेरी फ्रॉम 1 टू आई, तो म्यू 1 डी एन 1 प्लस ये समेशन सम प्लस करके म्यू 1 डी एन 1 प्लस म्यू 2 डी एन 2 प्लस म्यू 3 डी एन 3 एंड सो ऑन सो फोर, तो इनका सम है। और ये लास्ट इक्वेशन है एन 1 डी म्यू 1 प्लस एन 2 डी म्यू 2 प्लस एंड सो ऑन एन आई डी म्यू आई, ये वाला टर्म इज इक्वल टू 0। तो थर्ड इक्वेशन हुआ समेशन एन आई डी म्यू आई इज इक्वल टू 0। तो दीज आर दी थ्री वेरी इंपॉर्टेंट रिलेशंस एंड दी सिग्निफिकेंस ऑफ दीज रिलेशंस वी विल डिस्कस आफ्टर सम टाइम। सो दीज थ्री रिलेशंस आर इक्वेशंस आर कॉमनली नोन एज गिब्स ड्यूहम रिलेशंस आर इक्वेशंस। नाउ लेट अस टॉक अबाउट द इंपॉर्टेंट कंक्लूजंस व्हिच विल बी ड्रॉन फ्रॉम द गिब्स ड्यूहम इक्वेशंस। सपोज इन ए सिस्टम विच इज इन इक्विलिब्रियम, कहने का मतलब बेटा एक लिक्विड है अपने वेपर के साथ इक्विलिब्रियम में है, या कोई सॉलिड है वो लिक्विड के साथ इक्विलिब्रियम में है, ठीक है, या कोई सॉलिड है गैस के साथ इक्विलिब्रियम में है, ठीक है। तो सपोज इन ए सिस्टम इन इक्विलिब्रियम ए कंपोनेंट इज प्रेजेंट इन टू फेजेस। जैसे देखो बेटा एक बीकर ले लीजिए, उसमें बर्फ के टुकड़े रख दीजिए और बीकर को आप ढक दीजिए, तो क्या होगा, लिक्विड मेल्ट करेगा, बर्फ मेल्ट करेगा, ठीक है। तो ड्यूरिंग द मेल्टिंग व्हाट विल बी टेम्परेचर एंड प्रेशर, इट विल टेक प्लेस एट कांस्टेंट टेम्परेचर। हाँ, तो बेटा उस केस में आपने क्या किया, बीकर में बर्फ रख दिया, ठीक, और उसके बाद उसको ढक दिया आपने, ठीक है, पेट्री डिश से या जार किसी और उससे डिश से, ठीक है, विंग डिश जो होती है। अब उसको केवल वॉच करिए, आप टेम्परेचर और प्रेशर तो बैरी नहीं कर रहे बेटा, क्योंकि जो भी रूम का टेम्परेचर है वो है, जो भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर वो है, तो यू आर नॉट चेंजिंग द टेम्परेचर एंड प्रेशर, ठीक है। बट आइस इज मेल्टिंग टू गिव लिक्विड वाटर, तो वाटर एंड सॉलिड आइस बोथ विल बी इन इक्विलिब्रियम, ठीक है। तो होगा क्या बेटा, मेल्टिंग के दौरान वाटर के कुछ मॉलिक्यूल्स आइस से निकल के किस में जाएंगे, लिक्विड स्टेट में, यही चेंज तो होगा, क्या, डू यू एग्री विद दिस। हेलो, यस सर, यस सर। कैसे, ये म्यू आई इज द केमिकल पोटेंशियल ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स इन आइस, ठीक है, एंड
म्यू टू इज दी केमिकल पोटेंशियल ऑफ लिक्विड वाटर, वहां भी तो वाटर है बट दे आर इन लिक्विड स्टेट, ओके। तो म्यू वन इज द केमिकल पोटेंशियल ऑफ वाटर इन आइस एंड म्यू टू इज द केमिकल पोटेंशियल ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स इन लिक्विड स्टेट, ओके। नाउ सपोज करिए मेल्टिंग हो रही है बेटा, तो सॉलिड स्टेट में से कुछ वाटर मॉलिक्यूल निकलेंगे तो लिक्विड में जाएंगे, यही तो फिर हम ना आप ऑब्जर्व करेंगे। तो मान लीजिए कि सॉलिड आइस में से डीएन मॉलिक्यूल डेल्टा एन मॉलिक्यूल्स किसमें चले जा रहे हैं, वाटर फेज में, तो क्या होगा बेटा, डेल्टा एन मॉलिक्यूल्स आर लीविंग दिस सॉलिड स्टेट एंड दे आर गोइंग टू दी लिक्विड स्टेट, देयरफॉर नेट चेंज, ठीक है ना, इन दी फ्री एनर्जी विल बी म्यू वन डेल्टा एन वन, मतलब दी फ्री एनर्जी इन सिस्टम वन फेज वन विल डिक्रीज एंड डीएन डेल्टा एन मॉलिक्यूल शुड बी एडेड टू लिक्विड वाटर, सो दी फ्री एनर्जी विल इंक्रीज, म्यू टू डी डेल्टा एन दिस विल इंक्रीज, दैट इज दी फ्री एनर्जी ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स इन लिक्विड वाटर विल इंक्रीज, ठीक, अमाउंट ऑफ फ्री एनर्जी विल डिक्रीज इन द सॉलिड आइस। तो व्हाट विल बी नेट चेंज इन द फ्री एनर्जी, दिस विल बी सम ऑफ दीज टू फ्री एनर्जी चेंजेस, एंड दिस सिंस लिक्विड वाटर एंड वाटर वेपर दे आर इन इक्विलिब्रियम, देयरफॉर दिस विल बी गिवन बाय डेल्टा जी इक्विलिब्रियम, क्योंकि बेटा देखो क्या है, म्यू वन क्या होता है, म्यू फर्स्ट का मतलब डेल जी बाई डेल एन वन, ठीक है, डेल एन इंटू डेल्टा एन, ठीक है, तो ये तो यही हुआ ना, फ्री एनर्जी चेंज होगा, ऐसे देखो बेटा डेल जी बाई डेल एन के लिए हो गया, म्यू आई के लिए, म्यू फर्स्ट के लिए मान हो गया, इंटू इस डेल्टा एन को आपने इस डी एन से कर दिया, ठीक है, तो ये डिफरेंशियल हुआ ना, डिफरेंशियल चेंज इन फ्री एनर्जी विथ रिस्पेक्ट चेंज इन नंबर ऑफ मोल, ठीक है। तो अब आखिर ये कैंसिल होगा तो होगा क्या बेटा, ये फ्री एनर्जी चेंज ही तो होगा सॉलिड फेज में, और ये क्या होगा, फ्री एनर्जी चेंज इंक्रीज इन फ्री एनर्जी इन द लिक्विड वाटर स्टेट एंड द सम ऑफ दीज टू विल गिव द फ्री एनर्जी एट इक्विलिब्रियम। तो देखो बेटा क्या करोगे आप, सपोज इन ए सिस्टम इक्विलिब्रियम, फॉर एग्जाम्पल सिस्टम इज और आइस पीस कंटेन्ड इन ए बीकर वेयर इट इज मेल्टिंग टू गिव लिक्विड वाटर एंड सम सॉलिड आइस पीसेज आर फ्लोटिंग ऑन लिक्विड वाटर, तो देयर विल बी इक्विलिब्रियम इन द टू फेजेज, सॉलिड आइस एंड लिक्विड वाटर। तो सपोज इन ए सिस्टम इन इक्विलिब्रियम ए कंपोनेंट इज प्रेजेंट इन टू फेजेस, तो वाटर ही तो प्रेजेंट होगा दोनों में, क्यों बेटा, सॉलिड आइस में क्या कंपोनेंट है, वाटर, लिक्विड वाटर में भी क्या मॉलिक्यूल्स हैं, वाटर, सो ए कंपोनेंट दैट इज वाटर इज प्रेजेंट इन द टू फेजेस, फेज वन एंड फेज हैविंग मोलल फ्री एनर्जीज जी वन एंड जी सेकेंड, जी फर्स्ट एंड जी सेकेंड, ठीक है, रिस्पेक्टिवली, ऐसे देखो बेटा जी फर्स्ट and g second respectively, imagine at equilibrium a small quantity that is delta n mole of the substance passes from phase 1 to phase 2, then the Gibbs-Duhem equation will be written in this form, mu 1 into minus dn delta n plus mu 2 into plus delta n is equal to delta g equilibrium, but we know that at equilibrium free energy change equal to, therefore the left hand side of this expression will be equal to zero, okay, yahan dekho beta at equilibrium this will be zero, therefore you will be left with this is equal to zero, okay, r yahan se delta n common kar lo kya milega minus mu 1 plus mu second this is equal to zero hoga ki nahi, yahan se dekho mu 1 plus mu second यहाँ माइनस यहाँ क्या है डी एन अरे सॉरी डेल्टा एन इज इक्वल टू जीरो, ठीक, ये टर्म जीरो है नहीं क्योंकि आप कर सकते हैं कि डेल्टा एन मोल्स आप वाटर मॉलिक्यूल्स आर लिविंग सॉलिड आइस फेज
एंड दे आर गोइंग टू लिक्विड वाटर फेज, तो ये तो जीरो होगा नहीं. तो इफ डी एन इज नॉट इक्वल टू जीरो देन व्हाट विल बी दिस सम विल बी इक्वल टू जीरो. एंड व्हेन माइनस म्यू वन प्लस म्यू सेकेंड इज जीरो माइनस म्यू वन प्लस म्यू सेकेंड दिस इज इक्वल टू जीरो इट मीन्स म्यू सेकेंड इज इक्वल टू म्यू वन या म्यू फर्स्ट इज इक्वल टू म्यू सेकेंड. What is mu first? It is the chemical potential of the component whose molecules from one phase are transferred to the other phase. That is chemical potential of water molecules in solid ice. And mu second is the chemical potential of water molecules in liquid water. And since both the phases are in equilibrium, therefore chemical potential of the water in these two phases are same. कहने का मतलब if two phases of a pure component are in equilibrium, then the chemical potential of the same component in both the phases will be. बेटा ये बहुत important generalization है, इसी के आधार पर आपका Nernst distribution ला निकालते हैं, ठीक है ना? Okay. So the equation 6 states that the chemical potential R partial molar Gibbs free energy, इसी को तो chemical potential कहते हैं. तो equation 6 states that chemical potential of a component in every phase must be same under conditions of equilibrium. यदि बेटा equilibrium की condition नहीं है तो chemical potential बराबर दोनों phase में नहीं होगा, ठीक है? और ऐसा नहीं होगा तो क्या होगा? One phase से दूसरे phase में transfer होगा. So thus, in a closed vessel आपने देखा क्योंकि उसको ढक रखे हैं आप बेटा, बीकर में बर्फ रख के आपने ढक दिया तब भी उसकी melting हो रही है, ठीक है? So thus, in a closed vessel containing a liquid in equilibrium with its vapor, or a solid in equilibrium with its liquid melt, or a solid in equilibrium with its water vapor, with its vapor. So thus in a closed vessel containing a liquid in equilibrium with its vapor, the chemical potential of water in liquid phase and vapor phase will be same. कहने का मतलब देखो बेटा, melting कैसी phenomena है? It takes place at constant temperature and pressure. ठीक? तो यहाँ पर solid और liquid state equilibrium में है. उसी तरह से यदि आप कोई liquid boil कर रहा हो, ठीक है? तो बॉइलिंग के दौरान क्या होगा? टेम्परेचर भी कांस्टेंट होगा, प्रेशर भी कांस्टेंट होगा, क्योंकि जब तक पूरा का पूरा लिक्विड वेपर स्टेट में नहीं बदल जाएगा तब तक टेम्परेचर और प्रेशर में वेरिएशन नहीं होगा. दैट इज ए लिक्विड वुड बॉयल एट कांस्टेंट टेम्परेचर एंड प्रेशर एंड हेंस इट्स बॉइलिंग लिक्विड विल बी इन इक्विलिब्रियम विद इट्स वेपर. सो हियर इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द इक्विलिब्रियम इन ए लिक्विड स्टेट विद इट्स वेपर, the chemical potential of the substance in liquid state as well as in its vapor state both will be same. अब यहाँ एक एग्जाम्पल आप कौन सा ले सकते हैं? जैसे एक बीकर में आप पानी खौलाइए, ठीक है, और बीकर को बंद कर ढक दीजिए, तो क्या होगा बेटा? पानी जब खौलेगा तो केवल वापस वेपर बदलेगा, तो लिक्विड वाटर जो बॉयल कर रहा है उसके ऊपर वाटर वेपर होंगे. तो और सिंस बोथ आर इन इक्विलिब्रियम तो क्या होगा कि ये प्रोसेस टेम्परेचर पर और प्रेशर पर हो रहा है, इक्विलिब्रियम में है. देयरफॉर द केमिकल पोटेंशियल ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स इन बॉइलिंग लिक्विड विल बी इक्वल टू द केमिकल पोटेंशियल ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स इन द वेपर स्टेट. ओके, सिमिलरली इफ यू आर टॉकिंग अबाउट द सब्लिमेशन ऑफ ए सबस्टेंस इन टू वेपर स्टेट डायरेक्टली, फॉर एग्जाम्पल इफ यू टेक आयोडीन सॉलिड पुट इन ए कंटेनर एंड क्लोज इट, ठीक है बेटा, इसका आप एक्सपेरिमेंट भी करते हैं क्रोमेटोग्राफी में, हालांकि हो सकता है प्रैक्टिकल ना हो आपको. तो यदि आप एक बेटा रेक्टेंगुलर जार ले लीजिए, उसमें एक दो टुकड़े रख दीजिए और फिर ऊपर से लीड लगा दीजिए और थोड़ी देर के बाद आप वॉच करिए, तो क्या आप टेम्परेचर प्रेशर इसका वेरी कर रहे हैं? नहीं. लेकिन जो कुछ मॉलिक्यूल्स सॉलिड आयोडीन से वेपर के फॉर्म में डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाएंगे, मींस सब्लाइम कर जाएंगे, तो वहां भी क्या होगा? सिंस दिस प्रोसेस इज इन इक्विलिब्रियम इज टेकिंग प्लेस एट कांस्टेंट टेंपरेचर एंड प्रेशर, सो फ्री एनर्जी चेंज इन दिस प्रोसेस विल बी जीरो.
therefore chemical potential of the iodine molecules which will be present in solid ice as well as the chemical potential of water iodine molecules in vapor state both will be same. ठीक है. So thus in a closed vessel containing a liquid in equilibrium with its vapor the chemical potential of water or liquid water in liquid phase and vapor phase will be same though the masses may be different. बेटा do you agree with this? क्योंकि जब सबस्टेंस ट्रांसफर होगा लिक्विड स्टेट से वेपर स्टेट में तो मास तो ट्रांसफर होगा ना, तो मास में चेंज बट द केमिकल पोटेंशियल ठीक है विल बी सेम. सिमिलरली व्हेन आयोडीन इज एडेड टू इमिसिबल सॉल्वेंट्स दैट इज इफ यू टॉक अबाउट द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ आयोडीन इन वाटर एंड कार्बन टेट्राफ्लोराइड. तो बेटा क्या करते हैं, जैसे एक आपने सेपरेटरी फनल ले लीजिए, इस सेपरेटरी आपने देखा भी होगा और प्रैक्टिकल भी करेंगे इस तरह. ये सेपरेटरी फनल है, इसमें पहले वाटर ले लीजिए, फिर इसमें कार्बन टेट्राक्लोराइड डालिए, CCl4 मान लीजिए, दोनों का अमाउंट आप सेम डालते हैं. ठीक है बेटा, दोनों कलरलेस हैं. ठीक, ओके, ढक्कन यहाँ लगा दीजिए, इसको लिड लगाइए, बंद कर दीजिए और छोड़ दीजिए. ठीक, अब बेटा क्या आप बता सकते हैं कि नीचे की लेयर वाटर की होगी या ऊपर की लेयर वाटर की होगी, निचली लेयर कार्बन टेट्राक्लोराइड की होगी या ऊपर की? तो बेटा देखो, यदि आपको डेंसिटी की आइडिया है तब तो आप बता सकते हैं कि नीचे वाली लेयर क्या होगी, ऊपर वाली लेयर क्या होगी. ठीक है, तो सिंस वी नो दैट डेंसिटी ऑफ कार्बन टेट्राक्लोराइड इज मोर देन डेंसिटी ऑफ वाटर, देयरफॉर कार्बन टेट्राक्लोराइड लेयर विल बी इन द बॉटम. तो लोअर पार्ट में कार्बन टेट्राक्लोराइड होगा और अपर पार्ट में वाटर. अब बेटा इसको ढक्कन हटाइए, एक दो क्रिस्टल आयोडीन का डाल दीजिए और फिर ढक्कन लगा सेक करिए, खूब सेक करिए आधे घंटे तक, उसके बाद रख दीजिए. तो आप देखेंगे कि जो कार्बन टेट्राक्लोराइड लेयर है वो पर्पल कलर हो जाता है और ऊपर जो वाटर लेयर है वो लाइट येलो होता है. ऐसा क्यों होता है बेटा? इट इज ड्यू टू द ग्रेटर सॉल्युबिलिटी ऑफ आयोडीन इन कार्बन टेट्राक्लोराइड लेयर. ठीक है, और पुअर सॉल्युबिलिटी ऑफ आयोडीन इन वाटर, बट बोथ द लिक्विड्स व्हिच आर इमिसिबल दे आर इन कॉन्टैक्ट विथ ईच अदर. सो देखो बेटा, पहले दोनों कलरलेस थे लेकिन जब आपने आयोडीन डाला तो निचली लेयर में ज़्यादा पर्पल कलर हुआ, ऊपर वाला लाइट येलो. तो लाइट येलो कलर इसलिए हो रहा है कि जो आपने आयोडीन क्रिस्टल डाला उसमें से कुछ मॉलिक्यूल वाटर लेयर में आ रहे हैं और मैक्सिमम मॉलिक्यूल कहाँ रह रहे हैं, कार्बन टेट्राक्लोराइड में. क्यों? क्योंकि उनकी सॉल्युबिलिटी कार्बन टेट्राक्लोराइड में ज़्यादा है. तो जब इक्विलिब्रियम स्टेबल, देखो बेटा ऐसे सेक करके काफ़ी समय तक छोड़ दीजिए, दो तीन घंटे के बाद देखेंगे आप तो अपर लेयर लाइट येलो होगा और निचला लेयर इंटेंस पर्पल कलर का होगा. ठीक है, तो वहां पर इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश हो जाएगा बेटा. ठीक है, इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश में होगा क्या, डायनामिक इक्विलिब्रियम होगा, आयोडीन मॉलिक्यूल्स अपर लेयर से नीचे, नीचे लेयर से ऊपर लेयर को जाएंगे. फॉलो? तो आयोडीन मॉलिक्यूल्स का केमिकल पोटेंशियल आप कार्बन टेट्राक्लोराइड में निकालिए या आयोडीन मॉलिक्यूल का केमिकल पोटेंशियल इसमें निकालिए वाटर लेयर में, तो दोनों सेम आता है. ठीक है, तो यही कह रहे हैं कि इफ ये सिस्टम इज इन इक्विलिब्रियम, ठीक है ना, द केमिकल पोटेंशियल ऑफ कंपोनेंट इन द टू फेजेस विल बी सेम. सिमिलरली देखो बेटा, अब इसी को सिमिलरली व्हेन आयोडीन एडेड टू ए सिस्टम ऑफ टू इमिसिबल सॉल्वेंट्स इन कॉन्टैक्ट विथ ईच अदर एंड आर इन इक्विलिब्रियम द केमिकल पोटेंशियल ऑफ आयोडीन दैट इज म्यू आई टू केमिकल पोटेंशियल ऑफ आयोडीन इन वाटर लेयर विल बी इक्वल टू म्यू आई टू केमिकल पोटेंशियल ऑफ आयोडीन इन CCl4 लेयर. ठीक है, द केमिकल पोटेंशियल ऑफ आयोडीन इन टू सॉल्वेंट्स दैट इज इन टू फेजेस व्हिच आर इमिसिबल विथ ईच अदर विल बी द सेम
दो द कंसंट्रेशन ऑफ आयोडीन इन द टू फेजेस आर डिफरेंट। तो कंसंट्रेशन डिफरेंस की वजह से ही तो बेटा कलर इंटेंसिटी वेरी, एक लाइट येलो है और दूसरा पर्पल कलर है। तो पर्पल कलर जो होता है ड्यू टू डिल्यूशन आर लार्जर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स इन कार्बन टेट्राक्लोराइड लेयर, एंड लाइट येलो कलर ऑफ वाटर इज ड्यू टू पुअर डिल्यूशन ऑफ आयोडीन मॉलिक्यूल्स इन वाटर। नाउ कम टू द एप्लीकेशन ऑफ गेहम-डुहम इक्वेशन। दिस इक्वेशन दैट इज गिब्स-डुहम इक्वेशन फाइंड्स लार्ज एप्लीकेशंस इन लिक्विड वेपर लिक्विड सॉलिड एंड लिक्विड लिक्विड इक्विलिब्रिया इन बाइनरी मिक्सचर। बाइनरी मिक्सचर में क्या होगा बेटा, लिक्विड लिक्विड इक्विलिब्रियम में होंगे जैसे कार्बन टेट्राक्लोराइड और वाटर, ये देखा ना ये बाइनरी सिस्टम है ठीक। या आप इसको लीजिए लिक्विड वेपर ले लीजिए जिसमें आपने खौलते हुए पानी को देखा इसके अपने वेपर के साथ इक्विलिब्रियम में है, या लिक्विड सॉलिड की मेल्टिंग आप देख लीजिए लिक्विड में ठीक है। तो गिब्स-डुहम इक्वेशन इज यूजफुल टू डिस्क्राइब ठीक है ना द इक्विलिब्रिया इन लिक्विड वेपर लिक्विड सॉलिड एंड लिक्विड लिक्विड फेजेस एंड अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ गिब्स-डुहम इक्वेशन विच इज यूजफुल पर्टिकुलरली इन गैस लिक्विड इक्विलिब्रिया लाइक क्लासियस क्लैपेरॉन इक्वेशन बेटा, इसकी भी अप्लीकेबिलिटी है ठीक है। नाउ कंसीडर ए सोल्यूशन हैविंग टू कंपोनेंट्स इन इक्विलिब्रियम विथ देयर वेपर्स एट कांस्टेंट प्रेशर। कंसीडर ए सोल्यूशन हैविंग टू कंपोनेंट्स, कहने का मतलब बेटा जैसे आप वाटर और एल्कोहल का मिक्सचर लीजिए किसी कंटेनर में, तो एक ये ऐसा सिस्टम हुआ ठीक है ना जिसमें दो कंपोनेंट है वाटर और एल्कोहल। तो कंसीडर ए सोल्यूशन हैविंग टू कंपोनेंट्स इन इक्विलिब्रियम विथ देयर वेपर्स, और इस तरह से इस सिस्टम को छोड़ दीजिए तो वाटर भी वेपर स्टेट में आएंगे और एल्कोहल भी वेपर स्टेट में होंगे ठीक। तो कंसीडर ए सोल्यूशन हैविंग टू कंपोनेंट्स इन इक्विलिब्रियम विथ देयर वेपर्स एट कांस्टेंट प्रेशर एंड टेम्परेचर। नाउ इफ दिस सिस्टम अंडरगोज ए वेरी स्मॉल पोजीशन, कैसे कब कंपोजिशन में चेंज होगा बेटा, जब एक लिक्विड के मॉलिक्यूल एक फेज से दूसरे फेज में जाए, उसी तरह से दूसरे कंपोनेंट के मॉलिक्यूल्स एक फेज से दूसरे फेज में जाए ठीक है। देन अकॉर्डिंग टू गिब्स-डुहम इक्वेशन यू कैन राइट एन वन डी म्यू वन प्लस एन टू इज इक्वल टू जीरो ठीक है। दिस इज द सेकेंड इक्वेशन ठीक है, अब गिब्स-डुहम इक्वेशन एन वन डी म्यू वन प्लस एन टू डी म्यू टू इज इक्वल टू जीरो, वेयर एन वन एंड एन टू आर द मोल्स ऑफ टू कंपोनेंट्स, म्यू वन एंड म्यू टू आर द केमिकल पोटेंशियल ऑफ द टू कंपोनेंट्स ठीक है। नाउ टोटल नंबर ऑफ मोल्स इन दिस सिस्टम विल बी एन वन प्लस एन टू, एन वन मोल्स ऑफ वाटर प्लस एन टू मोल्स ऑफ एल्कोहल। सो नाउ एन वन प्लस एल टू विल बी द टोटल नंबर ऑफ मोल्स। सो इफ यू डिवाइड दिस इक्वेशन इक्वेशन नंबर 7 बाई एन वन प्लस एन टू, यू विल गेट एन वन बाई एन टू डी म्यू वन प्लस एन टू बाई एन वन प्लस एन टू डी म्यू टू इक्वल टू जीरो। और बेटा ये बताओ एन वन बाई एन वन प्लस एन टू विल बी द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ कंपोनेंट नंबर वन एंड इट विल बी गिवन बाई एक्स वन, समझ में आया। इसी तरह से नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सेकेंड कंपोनेंट डिवाइडेड बाई टोटल नंबर ऑफ मोल्स दैट इज एन वन प्लस एन टू विल बी द मोल फ्रैक्शन ऑफ द सेकेंड कंपोनेंट। तो एक वाटर का मोल फ्रैक्शन होगा, दूसरा किसका होगा एल्कोहल का। अकॉर्डिंगली दिस इक्वेशन ठीक है ना विल टेक द फॉर्म एक्स वन डी म्यू वन, यहाँ देखो बेटा इसकी जगह पर क्या लिखा आपने, इसकी जगह पर लिख दिया आपने एक्स वन, इसकी जगह पर एक्स टू। तो एक्स वन डी म्यू वन प्लस एक्स टू डी म्यू टू इक्वल टू जीरो, एक्स टू डी म्यू टू इक्वल टू जीरो। नाउ दिस इक्वेशन 8 कैन बी पुट इन अदर फॉर्म आल्सो, दूसरा क्या फॉर्म होगा बेटा देखो, आपका ये एक्स वन है, एक्स वन ऐसे रहने दीजिए, डी म्यू वन क्या है, डी म्यू वन इज द चेंज इन केमिकल पोटेंशियल ऑफ कंपोनेंट नंबर वन, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं चेंज इन केमिकल पोटेंशियल ऑफ कंपोनेंट नंबर वन विथ चेंज इन द मोल फ्रैक्शन ऑफ कंपोनेंट नंबर वन इन टू चेंज इन द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ कंपोनेंट नंबर वन।
ऐसे डी म्यू से कट जाएगा तो उसी तरह रहेगा, ठीक है। तो एक मॉडिफिकेशन इसी क्वेश्चन में आपने कर दी। प्लस एक्स टू, इसको लिख सकते हैं डेल म्यू टू बाई डेल एक्स टू इंटू डी एक्स टू इक्वल टू जीरो। अब बेटा देखो, ये देखो आप, वी नो दैट एक्स वन प्लस एक्स टू इक्वल टू वन किसी भी सिस्टम में, बाइनरी सिस्टम में है तो उसमें सम ऑफ द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ द कंपोनेंट्स विल बी इक्वल टू वन। तो एक्स वन प्लस टू इक्वल टू वन, सो इफ यू डिफरेंशिएट दिस इक्वेशन यू विल गेट डी एक्स वन प्लस डी एक्स टू, दैट इज डिफरेंशियल ऑफ सम ऑफ द टू टर्म्स, दैट इज बेटा ऐसे डिफरेंशियल ऑफ द टू सम ऑफ टू टर्म्स इज इक्वल टू डी एक्स वन प्लस डी एक्स टू, डी एक्स वन प्लस डी एक्स टू, सिंपली हियर डी इंडिकेट्स द डिफरेंशियल। तो डी एक्स वन प्लस डी एक्स टू इक्वल टू जीरो, या यहाँ से क्या लिख सकते हो बेटा, डी एक्स वन इज इक्वल टू माइनस डी एक्स टू, इक्वेशन नंबर 11। अब इस वैल्यू को डी एक्स वन इक्वल टू माइनस डी एक्स टू यहाँ रख दीजिए, इसमें यहाँ रखिए इक्वेशन नंबर 9 में, तो क्या होगा, एक्स वन इंटू क्या लिखोगे बेटा, डेल म्यू वन बाई डेल एक्स वन इंटू इस डी एक्स वन को क्या लिखेंगे, माइनस डी एक्स टू, माइनस डी एक्स टू, क्योंकि यहाँ देखो डी एक्स वन इज इक्वल टू माइनस डी एक्स टू, तो यहाँ पर डी एक्स वन की जगह पर क्या लिख देंगे, माइनस डी एक्स टू। तो ये माइनस जो यहाँ था वो यहाँ आ गया, तो माइनस एक्स वन इंटू डेल म्यू वन बाई डेल एक्स वन पी टी डी एक्स टू प्लस एक्स टू डेल म्यू टू बाई डेल एक्स टू पी टी डी एक्स टू इक्वल टू जीरो। बेटा थोड़ा सा प्रैक्टिस आप लोग कर लीजिएगा, और इसमें कुछ है नहीं, लास्ट में इसका सिग्निफिकेंस टर्म्स के स्टेटमेंट के फॉर्म में अभी बताता हूँ। ये देखा आपने, या देखो बेटा आप डी एक्स टू आप कॉमन कर सकते हो तो बचेगा कितना, माइनस एक्स वन डी म्यू वन बाई डी एक्स वन कॉन्स्टेंट पी टी प्लस एक्स टू डेल म्यू टू बाई डेल एक्स टू कॉन्स्टेंट पी टी, यहाँ देखो छूट गया बेटा कॉन्स्टेंट पी और इंटू डी एक्स टू इक्वल टू जीरो, तो डी एक्स टू आपका जीरो होगा, नहीं तो ये टर्म जीरो होगा। और अब देखो बेटा इस पहले वाले टर्म को ऐसे लिख सकते हैं, माइनस डेल म्यू वन बाई, माइनस को रहने दो, डेल म्यू वन बाई डेल एक्स वन बाई डेल एक्स वन, देखो बेटा डेल एक्स वन बाई एक्स वन ये डिनोमिनेटर में आ गया, और डेल म्यू वन कहाँ है, ऊपर है, ओके। अब ये कितने के बराबर होगा बेटा, देखो एक्चुअली ये है क्या चीज, एक्स वन इंटू डी म्यू वन बाई डी एक्स वन है, ये है, इसी को मैथमेटिकली आपने लिख दिया डेल म्यू बाई डेल एक्स वन बाई डेल बाई एक्स वन प्लस डेल म्यू टू बाई डेल एक्स टू बाई एक्स टू इक्वल टू जीरो, लेकिन डेल एक्स बाई डेल एक्स बाई एक्स को क्या कहते हैं, इस फॉर्म में लिखते हैं मैथमेटिकली डिफरेंशियल ऑफ लॉग एक्स, तो इसको क्या लिखें डिनोमिनेटर में है, डेल एक्स वन बाई एक्स वन को लिखेंगे डिफरेंशियल लॉग एक्स वन, तो देखो बेटा ये लिख दिया डिफरेंशियल ऑफ लॉग एक्स वन इस टर्म के लिए, और डेल म्यू वन न्यूमरेटर में है तो माइनस डेल म्यू वन बाई डेल लॉग एक्स वन एट कांस्टेंट पी टी प्लस डेल म्यू टू बाई, इसी तरह से ये टर्म कितने के बराबर होगा, डिफरेंशियल ऑफ लॉग एक्स टू पी टी इक्वल टू जीरो, या इस टर्म को राइट हैंड साइड में ले जाइए, ठीक है, या माइनस से मल्टीप्लाई कर दीजिए, फिर क्या मिलेगा, डेल म्यू वन बाई डेल लॉग एक्स वन पी टी इज इक्वल टू डेल म्यू टू बाई डेल लॉग एक्स टू पी टी, ठीक है, इक्वेशन नंबर 12। अब इसका देखो स्टेटमेंट क्या है, इससे क्या हम निकालेंगे, दिस इक्वेशन 12 इज एन अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ गिब्स डुहम इक्वेशन which is useful specifically in the case of gas liquid equilibria involved in the distillation. तो बेटा जब हम लोग इसका application distillation के लिए यूज करेंगे, ठीक है, तो इस चीज को हम डिटेल डिस्क्राइब करेंगे, ठीक है, इसका मतलब कि यदि किसी एक के मोल फ्रैक्शन को चेंज करिए या चेंज होता है वेपराइजेशन के साथ तो उसी प्रोपोर्शन में दूसरे भी लिक्विड का केमिकल पोटेंशियल चेंज करता है, ठीक है,
ओके सो माय डियर स्टूडेंट्स आई वांट टू स्टॉप इट हियर दिस टाइम ओके बोलो बेटा तो एनी क्वेरी एनी क्वेश्चन तो टुडे बाय इवनिंग यू विल बी एबल टू गेट द राइटअप्स ऑफ दिस लेक्चर ठीक है एज माय सन वाज बिजी लास्ट टर्म तो दिस टाइम ही विल सेंड यू वॉट एवर आई हैव टॉट यू टिल टाइम ठीक है ओके बेटा भेज दो सब बच्चों को आज अच्छा लेट मी नो वन थिंग माय डियर स्टूडेंट्स लेट मी नो वन थिंग हाउ मेनी ऑफ यू आर कमिंग इन द क्लास फिजिकली हेलो यस सर हाउ मेनी ऑफ यू कम टू द क्लास फिजिकली लेट मी क्लियरली लेट मी नो इट क्लियरली आप जरा साफ साफ बताइए हमको फॉर प्रैक्टिकल एवरीवन इज कमिंग बट फॉर थ्योरी क्लासेस ओनली अच्छा देखो बेटा इफ यू कम इन 20 स्टूडेंट्स सर नो डाउट यू आर कमिंग इन द क्लास एक्चुअली 8 टू 9 ठीक है ना आई हैव टू कॉल द अटेंडेंट टू ओपन द लेक्चर हॉल नो डाउट लेक्चर हॉल विल ओपन ठीक ओके बट आई डू नॉट यूज दिस लैपटॉप आई डू नॉट हैव लैपटॉप ठीक है with me in the class so it is with my son so what I can do if you people come then I will deliver my lecture on the blackboard at most what then I do this is feasible for me so using chalk and blackboard I will deliver the lecture otherwise if you are at your homes theek hai na you will get the write up as well as this theek hai na by this mode online mode theek hai I think let us continue with this mode or if you all come then it will be good in the to deliver the lecture on blackboard in the class कैसे आप करना चाहते हैं क्योंकि बेटा देखो एक साथ रियली दोनों मोड में इंस्ट्रक्शन लेक्चर लेना दिक्कत का काम है ठीक है अच्छा ठीक है बेटा तो आप डिस्कस मंडे कल है ना कल क्लास में बोल डिस्कस कर लीजिएगा और हमको मंडे को 8 to 9 क्लास है तो कल इवनिंग तक कोई एक बता देगा वी हैव डिस्कस एंड वी हैव अराइव्ड एट द कंक्लूजन दैट वी वांट टू अटेंड द क्लास फिजिकली और वी वांट टू अटेंड योर क्लास इन दिस मोड ठीक है ओके बेटा तो टू बाय टुडे इवनिंग यू विल बी एबल टू गेट दिस लेक्चर नोट So should I stop? Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you.